हेलो एवरीवन, वेलकम टू ऑनलाइन एजुकेशन चैनल। आज इस वीडियो में ऐसे क्वेश्चन करवाने वाला हूँ जो बहुत ही पॉपुलर हैं, बहुत ही फेमस हैं, जो हर बच्चों को पता रहता है लेकिन एग्जाम में गलती करके आ जाते हैं। आज जितने भी क्वेश्चन करवा रहा हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें जिसमें आप लोग एक क्वेश्चन कम से कम एग्जाम में गलती ना करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप इस चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पहला क्वेश्चन है, एक्सटर्नल कंबंशन इंजन में ईंधन जलने का स्थान होता है। आप लोग वीडियो के साथ साथ कमेंट में लिख के आंसर भी देते जाइए, इसलिए आप लोगों को पता चलेगा कितने आंसर आप लोगों से बन रहे हैं। तो पहला का आंसर क्या होगा आप लोग बताइए जल्दी से। बड़ा, या ऑप्शन में बहुत बड़ा रहे तो वो ऑप्शन हो जाएगा आंसर। तो एक्सटर्नल कंबंशन इंजन में ईंधन जलने का स्थान कैसा होता है? बड़ा होता है। ऑप्शन भी आप लोगों का आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनल कंबंशन इंजन का स्टार्ट होता है। इंटरनल कंबंशन इंजन स्टार्ट होता है, क्या होगा आंसर इसका? ऑप्शन ए, कम समय में। ऑप्शन ए होगा आंसर, कम समय में। अगला क्वेश्चन है, स्पार्क इग्निशन इंजन में ईंधन के रूप में प्रयोग होता है। इसका आंसर होता है जल्दी से। इसका आंसर है पेट्रोल व हवा का मिश्रण। पेट्रोल व हवा का मिश्रण, ऑप्शन डी। क्या होगा? ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस क्रिया के हिस्सों का एक निश्चित क्रम में बार बार होना कहलाता है? किसी क्रिया के हिस्सों का एक निश्चित क्रम में बार बार होना का क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? साइकिल, चक्र। ऑप्शन बी इसका आंसर होगा, आप लोगों का बी हो जाएगा आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक्सटर्नल कंबंशन इंजन में ईंधन जलता है। एक्सटर्नल कंबंशन इंजन में ईंधन जलता है, क्या होगा इसका आंसर? ऑप्शन सी, कंबंशन चेंबर के बाहर। कंबंशन चेंबर के बाहर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किसकी बाहरी सतह फिनिश किया रहता है? निम्नलिखित में से किसका बाहरी सतह फिनिश किया रहता है? ऑप्शन बी, ड्राई लाइनर का। ऑप्शन बी, ड्राई लाइनर का बाहरी सतह फिनिश किया रहता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फ्लाईव्हील निम्नलिखित में किसका बना होता है? फ्लाईव्हील निम्नलिखित में किसका बना होता है? इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट में लिख के जरूर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 7 का आंसर आप लोग कमेंट में लिख के दीजिए कि फ्लाईव्हील निम्नलिखित में किस धातु का बनाया होता है। क्वेश्चन नंबर 7 का आंसर नहीं दे रहे हैं, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिख के आप लोग दीजिए। फ्लाईव्हील निम्नलिखित में किसका बना होता है? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। रेसिप्रोकेटिंग इंजन की अपेक्षा रोटरी इंजन का आकार होता है। रेसिप्रोकेटिंग इंजन की अपेक्षा रोटरी इंजन का आकार होता है, क्या होता है? छोटा। ऑप्शन बी, क्या होगा? ऑप्शन बी होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इंजन एक यंत्र है जो परिवर्तित करता है, क्या होगा? क्वेश्चन 9 का आंसर, इंजन एक यंत्र है जो परिवर्तित करता है। ऑप्शन बी होगा, हीट एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में। क्या होता है? हीट एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में परिवर्तित करता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस इंजन को वाटर कूल्ड बनाते हैं? किस इंजन को वाटर कूल्ड बनाते हैं? ऑप्शन बी, 4 स्ट्रोक इंजन को वाटर कूल बनाते हैं। और 2 स्ट्रोक इंजन एयर कूल्ड रहता है। 2 स्ट्रोक इंजन जो होता है एयर कूल्ड होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में किसमें कंप्रेशन इग्निशन होता है? निम्नलिखित में से किसमें कंप्रेशन इग्निशन होता है? किसमें होता है? ऑप्शन ए, डीजल इंजन में कंप्रेशन इग्निशन होता है। ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिस्टन के टीडीसी पर पहुंचने के बाद पिस्टन के ऊपर बचे स्थान आयतन को क्या कहते हैं?
जल्दी से बताइए इसके क्या करते हैं, इसका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्या होगा आंसर? अवकाश वॉल्यूम, ऑप्शन बी, अवकाश वॉल्यूम। या इसी को क्या बोलते हैं? क्लीयरेंस वॉल्यूम। क्या बोलते हैं? क्लीयरेंस वॉल्यूम बोलते हैं। अवकाश वॉल्यूम क्या बोलते हैं? क्लीयरेंस वॉल्यूम। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिलेंडर की टेपर घिसावट का क्या कारण होता है? सिलेंडर की टेपर के घिसावट का कारण क्या होता है? पिस्टन रिंग का दबाव, ऑप्शन बी आप लोगों का आंसर होगा, ऑप्शन बी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। डीजल इंजन में डीजल जलता है, डीजल इंजन में डीजल जलता है, आप लोग का आंसर हो जाए ऑप्शन सी, संपीड़न वायु पर, ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। 4 स्ट्रोक इंजन में एक साइकिल में क्रैंकशाफ्ट के चक्कर होते हैं, 4 स्ट्रोक इंजन में एक साइकिल में क्रैंकशाफ्ट के चक्कर होते हैं, कितने होते हैं? 2। एक क्वेश्चन करवा चुका हूँ ऑलरेडी किसी वीडियो में, ऑप्शन डी है आप लोगों का आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एयर क्लीनर का प्रयोग किस कारण से करते हैं? एयर क्लीनर का प्रयोग किस कारण से करते हैं? क्या होगा आंसर इसका? कमेंट में लिखो, बताइए जल्दी से। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। क्या होगा? ऑप्शन बी, महीन धूल के कम इंजन व कार्बोरेटर में न जाने देना, यह क्लीनर का कार्य है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इनलेट मैनिफोल्ड पर क्षैतिज कार्बोरेटर को किस प्रकार फिट किया जाता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आंसर क्या होगा इसका? ऊपर फिल किया जाता है, ऊपर, ऑप्शन बी होगा आप लोगों का, ऊपर फिल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैस ईंधन प्रणाली में प्रयोग होती है, गैस ईंधन प्रणाली में प्रयोग होती है, कौन सी गैस प्रयोग होती है? जल्दी से बताइए आंसर। ऑप्शन बी होगा हाई प्रेशर गैस, हाई प्रेशर गैस, ऑप्शन बी होगा आप लोगों का हाई प्रेशर गैस। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मैकेनिकल फ्यूल पंप का भाग होता है, मैकेनिकल फ्यूल पंप का भाग होता है, क्या होता है? कार का प्रेशर, डायफ्राम रिटर्न स्प्रिंग या बाउल रिटेनर, बाउल रिटेनर, क्या होगा? जल्दी बताइए। उपरोक्त सभी, ऑप्शन डी होगा, ऑप्शन डी। ये जितने भी क्वेश्चन कराना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो बार बार इसमें गलतियाँ होती हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। गैस टैंक से गैस भरी जाती है, गैस टैंक से गैस जाती है, सॉरी, गैस टैंक से गैस जाती है, कहाँ जाती है? जल्दी बताइए। ऑप्शन सी हो जाएगा, इनलेट मैनिफोल्ड में, इनलेट होगा, इनलेट मैनिफोल्ड में, ऑप्शन सी। यहाँ आगे इनलेट जुड़ जाएगा, इनलेट मैनिफोल्ड में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। गैस प्रणाली का मुख्य भाग होता है, गैस प्रणाली का मुख्य भाग है, कौन कौन से गैस प्रणाली का मुख्य भाग है? जल्दी बताइए। गैस टैंक, पाइपलाइन, प्रेशर रेगुलेटर या उपरोक्त सभी, क्या होगा आंसर? उपरोक्त सभी, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, डिलीवरी वाल्व खुलता है, डिलीवरी वाल्व खुलता है किसके कारण खुलता है? स्प्रिंग द्वारा, डीजल के द्वारा, कंट्रोल रॉड के द्वारा, ऑप्शन बी होगा डीजल के दबाव के द्वारा, डीजल के दबाव के द्वारा, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, इंजेक्शन प्रेशर अधिक होने के कारण हो सकता है, इंजेक्शन प्रेशर अधिक होने के कारण हो सकता है, क्या होगा? जल्दी बताइए इसका आंसर। नोजिल वाल्व जाम होना, क्या होगा? नोजिल वाल्व जाम होना, ऑप्शन ए इसका आंसर होगा, ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार का कंबंशन में कॉनकेव हेड पिस्टन का प्रयोग होना है? बताइए आंसर इसका। सॉलिड इंजेक्शन, ऑप्शन ए इसका आंसर, ऑप्शन ए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। न्यूमेटिक गवर्नर के साथ इनलेट मैनिफोल्ड में लगी रहती है, क्या लगी रहती है? क्या होगा आंसर?
ऑप्शन सी बटरफ्लाई लगती है, बटरफ्लाई, ऑप्शन सी आप लोगों का आंसर। अगला क्वेश्चन है, वह ताप जिस पर लुब्रिकेंट वाष्प बनकर उड़ने लगता है, वह ताप जिस पर लुब्रिकेंट वाष्प बनकर उड़ने लगता है क्या कहलाता है? ये फ्लो पॉइंट होगा, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी होगा आप लोगों का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंजन ऑयल SAF नंबर क्या होता है? SAF का नंबर क्या होता है? ये क्वेश्चन ऑलरेडी करवा चुके हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में आता है। क्या होता है? 40 से 60, ऑप्शन सी 40 से 60। अगला क्वेश्चन है, कैम सॉफ्टवेयर बने स्लाइडर गियर स्पाइलर गियर द्वारा किस प्रकार का ऑयल जलता है? ऑप्शन सी होगा गियर व्हील टाइप का, गियर व्हील टाइप का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस प्रकार के ऑयल पंप में इनलेट तथा आउटलेट मार्ग आने होते हैं? किस प्रकार में? वेन टाइप में, ऑप्शन डी वेन टाइप में। अगला क्वेश्चन है, टू स्ट्रोक इंजन में लुब्रिकेशन के लिए क्या व्यवस्था की जाती है? जल्दी से बताइए इसका आंसर। पेट्रोल में मोबिल ऑयल मिलाकर, पेट्रोल में मोबिल ऑयल मिलाकर, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, ऑयल पंप से दूषित गैस आदि को बाहर निकालने की व्यवस्था क्या कहलाती है? क्या होगा? ऑप्शन सी क्रैंककेस वेंटिलेटर, क्रैंककेस वेंटिलेटर, ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी डीजल इंजन से लुब्रिकेंट क्यों प्रयोग होता है? किसी डीजल इंजन से लुब्रिकेंट क्यों प्रयोग होता है? क्या होगा आंसर? घर्षण तथा घिसाव कम करने के लिए, घर्षण तथा घिसाव कम करने के लिए, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, IC इंजन के टेस्ट तथा वाल्व के मध्य निकासी मापने के लिए प्रयोग करते हैं, क्या करते हैं प्रयोग? फीलर गेज, ऑप्शन सी, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, ऑप्शन सी इसका आंसर है फीलर गेज। अगला क्वेश्चन है, वाटर कूलिंग सिस्टम में सिलेंडर में चारों तरफ क्या बने होते हैं? वाटर कूलिंग सिस्टम में सिलेंडर के चारों तरफ क्या बने होते हैं? क्या? खांचे, क्या बने होते हैं? खांचे, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, बलकृत जल शीतलन प्रणाली में तांबे की नलियां किससे ठंडी होती हैं? किससे ठंडी होती है जल्दी से बताइए। ए और बी दोनों होगा, ऑप्शन सी होगा पानी और हवा से दोनों। अगला क्वेश्चन है, एंटीफ्रेजन लोशन का कार्य क्या है? एंटीफ्रेज लोशन का कार्य क्या है? ऑप्शन बी होगा रेडिएटर के पानी को जमने से रोकना, रेडिएटर के पानी को जमने से रोकना, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, थर्मोस्टेट वाल्व फिट रहता है, थर्मोस्टेट वाल्व फिट रहता है वाटर इनलेट में, वाटर इनलेट में, ऑप्शन सी आप लोगों का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडिएटर साफ करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? रेडिएटर साफ करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? ऑप्शन है रिवर्स फ्लैशिंग का, ऑप्शन ए आप लोगों का आंसर होगा, ऑप्शन ए। ये तो ये रहा आज का वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट में लिख के बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो ज़्यादा ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।